हुसैन जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि मैंने इस शायरी को सिर्फ आपके लिए बनाया है जी। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं हम बिना समय को गवाए हुए। हुसैन जी, हमें सीने से लगाकर हमारी सारी कसक दूर कर दो, कि हमें सीने से लगाकर हमारी सारी कसक दूर कर दो। हुसैन जी, हम सिर्फ तुम्हारे हो जाएं, हमें इतना मजबूर कर दो। हम सिर्फ तुम्हारे हो जाएं, हमें इतना मजबूर कर दो। आई लव यू हुसैन जी। कैसे हो मेरी जान? उम्मीद करते हैं कि अच्छा ही होंगे आप। आई लव यू बहुत सारा आप